फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो कंपोनेंट्स रखे हैं तो आप समझ ही गए होंगे कि हमारा वीडियो किस टॉपिक पर है। अगर नहीं समझे हैं तो हम आपको बता दें कि हमारी ये वीडियो गैस गीज़र के इलेक्ट्रिकल पार्ट की है। उसके क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं हम उस बारे में बात करेंगे और उनके कनेक्शंस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें, गैस गीज़र का जो पार्ट्स है वो है ये बैटरी बॉक्स। इसमें ये सेल लगते हैं, ये सेल रेडियो टाइप भी बोले जाते हैं। तो ये वही सेल है, ये डुअल सेल लगते हैं इसमें। इसके बाद आता है ये स्विच, ये ऑन ऑफ स्विच है। ये इसमें कनेक्टर्स दिए हुए हैं, ये देखिए आप, कनेक्टर्स हो गए। फिर इसके बाद आता है ये सेंसर, जहाँ से वाटर इन होता है ये उस पाइप पे इंस्टॉल होता है। इसमें भी कनेक्टर दिया हुआ है। फिर इसके बाद आता है ये थर्मोस्टेट, ये थर्मोस्टेट है। ये देखिए, ये बहुत स्मॉल साइज़ का होता है। इसके बाद हम आपको ये दिखा दें, ये है इसकी सोलेनॉइड वाल्व। इसी का काम होता है गैस को ऑन ऑफ करना। ये गैस के इनलेट में लगा होता है। फिर सबसे मेन जो पार्ट है इलेक्ट्रिकल का वो है ये लाइटर किट। ये देख सकते हैं आप, ये लाइटर किट है। बहुत से लोग इसको लाइटर डिब्बी भी बोलते हैं। ये इसमें सारी वायरिंग्स हैं, सारी वायरिंग्स दी हुई हैं और इसमें कनेक्टर भी दिए हुए हैं, ये देखिए। तो हम इसी पर बात करेंगे कि इसको हम कैसे कनेक्ट करते हैं। ये देखिए, सबसे पहले हम बताते हैं आपको कि बैटरी बॉक्स कैसे लगाएंगे। आप सबसे पहले पहचान लीजिए, ये देखिए, जो वायर इस तरह से होगी, सेम कलर के थिम्बल लगे होंगे, वो आपकी थर्मोस्टेट की होती है। अब बात करते हैं ये बैटरी बॉक्स में हम कौन सी वायर लगाएंगे। तो जिस तरह का आप ये थिम्बल देख रहे हैं, ये हमारा पॉजिटिव है और ये है निगेटिव। तो आप इसमें देख लीजिए कौन सा पॉजिटिव है कौन सा निगेटिव। इसमें साइन बने होते हैं, ये हमारा पॉजिटिव है और ये निगेटिव। तो हम इसको इस तरह करके लगा लेंगे। ये हो गया पॉजिटिव और ये हो गया निगेटिव, ये हो गया। इसको हम साइड कर देते हैं। इसके बाद हम लगाएंगे स्विच। ये देखिए, ये स्विच है। स्विच के लिए हम कैसे पहचानेंगे, ये देखिए आप, इसका कलर कोड दिया हुआ है, रेड और येलो और वाइट कलर का कनेक्टर है। ठीक इसी तरह इसमें भी ये देखिए, रेड और येलो, वाइट कनेक्टर है। ये देखिए, ये इसी में का है ये पॉइंट। ये आप जैक के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कौन सा लगेगा। ये देखिए, इसमें लग गया। अब इसका अपोजिट ये बचा, इसमें लगेगा आपका ये सेंसर। वाटर इनलेट जहाँ से होता है उस पाइप पर ये लगा होता है सेंसर। ये देखिए, ये जैक है, इसको इस तरह लगा देंगे। ये लग गया, बहुत आसानी से लग जाते हैं। ये हो गया पूरा आपका। अब बात करेंगे ये, यहाँ पे आपकी थर्मोस्टेट लगेगी। सिंपली आपको ये थिम्बल यूँ इन कर देना है। इसी तरह ये वाला भी इन कर देंगे। ये लग गया, ये हो गया। अब इसके बाद ये देखिए, ब्लैक कलर का कनेक्टर है, ब्लैक इसका भी है। ये सिंपल ही इसमें लग जाएगा यूँ।
ये फिक्स हो गया। ये जो वायर आप देख रहे हैं, ये वायर गीज़र के बॉडी में लगती है। ये इसलिए होती है कि जब हमारी गैस ऑन हो जाएगी, बर्नर ऑन हो जाएगा, उसमें आग लग जाएगी, तो लगने के बाद ये सेंस करता है कि लाइटर को हम ऑफ़ कर दें, तो उसके लिए ये निगेटिव का काम करता है, ग्राउंड बोल सकते हैं जिसे। तो ये दोनों मिलकर इसको फीडबैक देते हैं कि हाँ, लाइटर हमारा चल चुका है, आग लग गई है, लाइटर ऑफ़ करना है। ये दोनों काम ये करते हैं। और ये देखिए, ये इससे पहचान सकते हैं, ये इसकी बड़ी नॉब है, ये बड़ी देख रहे हैं। और ये दोनों की छोटी है। ये देखिए, इससे कंपेयर करिए, ये देखिए, ये सेंसर है, ये दोनों लाइटर है, लाइटर 1 लाइटर 2। अब क्या करेंगे हम, अब इसको ऑन करना है। एक चीज़ और दिखाएं, ये इसमें इंडिकेटर है। जब ये ऑन होता है, लाइटर ऑन होते हैं, तो ये भी ग्लो करता है। अब क्या करेंगे, इसको ऑन होने के लिए, इस पूरे लाइटर सिस्टम को ऑन होने के लिए क्या होता है, गीज़र की जो इनलेट पाइप होती है, वाटर इनलेट, उसमें एक मैग्नेट होता है इतना बड़ा। वो जब पानी के प्रेशर से ऊपर जाता है तो इसके कांटेक्ट में आता है। जब ये सेंस करता है, इसको सिग्नल देता है डिब्बी को, तो ये पूरा लाइटर सिस्टम ऑन हो जाता है। और ये वाल्व जो है यूँ ऑन होता है तो गैस बर्नर तक फ्लो होने लगती है। हम आपको बताएं, ये देखिए, तो इसको ऑन करने के लिए हम एक मैग्नेट का इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए, ये मैग्नेट है, ये देख सकते हैं, ये देखिए, ये मैग्नेट है। तो हम इस सेंसर के सामने इसको ले जाएंगे, ये देखिए, एलईडी ग्लो कर रही है। ये लाइटर देख सकते हैं आप, ये यहाँ पर ये ग्लो कर रहा है, ये देखिए। फिर से ऑन करते हैं, ये देखिए, इसको थोड़ा सा दबा के रखते हैं तो ये रिले भी वैसे ही ऑन होती है, देखिएगा, ये देखिए, ये भी लग नहीं रही है, इसे चिपक जाती है ये, देखिएगा। 1 मिनट, हल्का सा दबा के रखना पड़ता है इसको। ये देखिए, चिपक गई। हम इसको हटाएंगे, छूट जाएगी। फिर से दिखाते हैं, ये देखिए, चिपक गई। फिर से छोड़ देंगे, ये देखिए। ये पूरा सिस्टम है लाइटर का जो गैस गीज़र में वर्क करता है। अब इन सभी कंपोनेंट की टेस्टिंग के लिए हम आपको न्यू वीडियो बनाएंगे, उसमें बताएंगे कि ये सभी कंपोनेंट्स जितने भी हैं इसमें, सेंसर, थर्मोस्टेट, कॉइल, लाइटर किट, हम किस तरह से चेक करें कि कंपोनेंट हमारा ख़राब है या सही है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए,
शेयर कीजिए, कमेंट करिए, और जो भी आपको पूछना हो आप कमेंट के ज़रिए से हमको पूछ सकते हैं। हम उस पर आपको न्यू वीडियो बनाकर समझाएंगे। थैंक यू।